वी वर डिस्कसिंग अबाउट द मेन पॉइंट्स ऑफ द चैप्टर है ना, दैट इज व्हाई। फिर कहता है कि इसके अंदर द पर्सन अबाउट द पर्सन हु हैड सैक्रिफाइस देयर लाइफ फॉर द कंट्री, दे यू नो दे हैव बीन गिवन देयर रेयर प्रिविलेज एंड व्हाट ही हैव डू दैट never never and never again shall it be that that is beautiful and land will again experience the oppression of one by another, the sun shall never shine on glorious human achievement, let's freedom vision, god bless africa। ye sab kuch bola unhone। fir keh raha hai ki ek important cheez apna spectacularly jo way of we can say innovation ka jo way bata raha hai, he was telling about this thing ki that was a spectacular like a spectacular। A few moments later we all lifted our eyes in awe and spectacularly array of South African jets, helicopters and troop carriers arrived in a perfect formation over the Union buildings। Helicopters jets है वो Union buildings पे उड़ रहे हैं, वो तो अपन country में भी होता है, इसमें कुछ नहीं है। इसमें फिर बताया कि देखो the day was symbolized for me by the playing of our two national anthems and the vision of white singing Nkosi Sikelel Africa and black singing Die Sitting, yani there were two national anthem for them, one was for black and second one was for white people, is that clear? They were having two kyunki black people were also living there and white people also living, to white ka matlab all the whites were not bad, sare white log acche bure nahi the, aur jo democratic country hoti hai jaise India hai to India ke andar sabko rehne ka adhikar hai। So they were, or you know what he was saying, they were unable to understand the word of the voice of the anthems, but what they were getting these by heart। And you know one more thing about this chapter, that the army person was saluting National Mandela, once they were arresting him, so I have told you about this, the army persons are working for the government, ki wo keval kursi ko dekhte hain hai na, they were also working for the government और वो उसको देखते हैं और उसके लिए ही काम करते हैं और जो ऑर्डर्स होते हैं उनके उनको फॉलो करते हैं, इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? ठीक है। फिर वो ही इज वी कैन से रिमेम्बरिंग अपनी जो हिस्ट्री है उसको रिमेम्बर कर रहा है, कि कह रहा है कि द स्ट्रक्चर दे क्रिएटेड फॉर्म द बेसिस ऑफ वन ऑफ द हार्स्ट मोस्ट इनह्यूमन सोसाइटी दैट वर्ल्ड हैज एवर नोन। कह रहा है कि जो स्ट्रक्चर उन्होंने बनाया था दैट वाज इनह्यूमन सोसाइटी, जो मानवता के नाम पे खराब थी, इज दैट क्लियर? दैट वाज इनह्यूमन सोसाइटी फॉर द वर्ल्ड। सो कह रहा है कि द पॉलिसी ऑफ अपार्टहाइड, जो मैं पॉइंट बता रहा हूँ कि अपार्टहाइड की जो पॉलिसी है उसने क्या किया, हैव पुट अ डीप वुंड इन माई कंट्री एंड माई पीपल, all of us will spend many years if not generations recovering from that profound hurt, but the decade of oppression and brutality are another unintended effect। कह रहा है कि जो घाव उन लोगों ने हमको दिया है वो बहुत दिनों तक रहेगा और उसको खत्म करने के लिए हमें वर्षों लग जाएंगे। इस तरीके से नेल्सन मंडेला इज डिस्क्राइबिंग ऑल द थिंग्स, गॉट इट? अब देखो इसमें जो क्वेश्चंस हैं, व्हाई डिड, पहला क्वेश्चन है थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट, व्हाट इज सच ए लार्ज नंबर ऑफ इंटरनेशनल लीडर अटेन द इनोग्रेशन, व्हाट डिड इट सिग्निफाई द ट्रिम्फ ऑफ, इतने ज्यादा बड़ी संख्या में व्हाई द लीडर्स वर अटेंडिंग द इनोग्रेशन, बिकॉज दे केम हियर एट द इनोग्रेशन, दैट वॉज द ओथ टेकिंग सेरेमनी बाई नेल्सन मंडेला, एंड व्हाट डिड इट सिग्निफाई द ट्रिम्फ ऑफ, इट वॉज द ट्रिम्फ ऑफ वी कैन से जस्टिस। क्वेश्चन नंबर वन टू, व्हाट डज मंडेला मीन व्हेन ही से ही इज सिंपली द सम ऑफ ऑल दोज अफ्रीकन पेट्रोइट्स हु हैड गॉन बिफोर हिम, क्यों कहा कि उसने कि एक सम ऑफ ऑल दोज अफ्रीकन पेट्रोइट है, उसका एक कुछ मात्र तुच्छ हिस्सा है नेल्सन मंडेला, इज दैट क्लियर? वो सब कह रहा है, क्यों कह रहा है वो, क्योंकि दे हैड सैक्रीफाइस देयर लाइफ फॉर द फ्रीडम ऑफ कंट्री, और दैट वॉज द हम्बलनेस ऑफ नेल्सन मंडेला दैट ही इज गिविंग ऑल द क्रेडिट to the leaders who had passed away। Would you agree that the depth of oppression create height of character? How does Mandela reach this? Can you add your own example to argument? Iska koi wo nahi hai, this is based on imagination। How did Mandela's understanding of freedom change with his age and experience? Yes, a
अकॉर्डिंग टू एज वी आर गेटिंग फ्रीडम, वी आर अब 5 ईयर, हमें क्या फ्रीडम चाहिए खेलने की? अब जब 10 ईयर्स के हो जाएंगे पढ़ते टाइम पे तो हमें अलग फ्रीडम चाहिए। मतलब फ्रीडम का मतलब अलग अलग होता है उम्र के हिसाब से। हाउ डिड मंडेला हंगर फॉर फ्रीडम चेंज इन लाइफ? यस, मंडेला हंगर फॉर फ्रीडम चेंज इज लाइफ। ही स्ट्रगल्ड अ लॉट फॉर हिज फॉर हिमसेल्फ एंड एज वेल फॉर हिज कंट्री। सो डियर स्टूडेंट्स, यू आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस चैप्टर। थोड़ा सा खत्म हो गया था जल्दी, थोड़ा मैंने इसको घुमा के फिर इसको रिपीट किया आप लोगों के लिए। क्वेश्चंस मैंने एक्सप्लेन कर दिए, मैं कुछ क्वेश्चंस दूंगा आपको, वो क्वेश्चंस लिखने हैं आंसर, और मुझे पर्सनली मेरे व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करना है। ओके बाय।